लीला एक नन्ही प्यारी सी लड़की थी जिसे प्रकृति से बहुत लगाव था। हर सुबह वह अपने बगीचे में जाती, जहां रंग बिरंगी तितलियां उड़ती और फूलों की भीनी भीनी खुशबू उसे मुस्कुराने पर मजबूर कर देती। एक दिन झाड़ियों के पास उसे एक घायल चिड़िया मिली। वह डर रही थी, कांप रही थी। लीला ने उसे प्यार से उठाया और घर ले आई। रोज उसे दाना पानी देती, बातें करती और उसका नाम रखा पिप। धीरे धीरे पिप ठीक हो गई। एक दिन लीला ने पिप को अपने हाथों से उड़ाया। पिप आसमान में उड़ गई। एक बार घूमकर लीला को देखा, जैसे शुक्रिया कह रही हो। लीला खुश थी। उसने एक जान बचाई थी और एक सच्चा दोस्त पाया था।